बढ़ना ही डिस्चार्ज हो गया, काम नहीं करेगा। और जब भी आप यूज़ करते हैं एक बार मेरे का जवळ जा तो क्या रहता है, वो इसमें पाउडर रहता जा है, सगळे जवळ इसे जाके बचा केसर कर यूज़ करने से पहले जो फायर अलार्म बताया, अलार्म के बाद उसको एक यूज़ करना है। इससे आप कंट्रोल नहीं होता है तो फिर जो कंट्रोल नहीं होता है तो फिर आपको दिक्कत मैं बताऊँगा। वो आपका पानी, ठीक है ना। इसको यूज़ करने के लिए आपको 1 मीटर दूरी या 2 मीटर दूरी पर रखना है, ठीक है ना। अब वैसे ऊपर आग लगी है तो उस टाइम आपको हवा भी देनी है। जैसा इसको मैं मार रहा हूँ, ये हवा मेरी तरफ है तो आपका टोटल फिर मेरी तरफ आएगा। और ये भी जो मार रहे तो ये भी उनके मेरी तरफ ही आएगा। तो हवा का रुख देखना है उसका, हवा किस तरफ से चल रहा है। हवा इधर से आ रहा है तो हम इस साइड हो जाएंगे, इधर से मारेंगे हवा दे करके उधर जाएंगे। इस तरह से आग में सबसे ज़्यादा हवा को देखा जाता है। पानी भी मारने वाला जो रहता है ना, हवा को ज़्यादा देखते हैं। क्योंकि आप जब हम अपोजिट साइड है, हवा मेरी तरफ है तो फिर मेरा भी जान का खतरा है। आग की तरफ फैल रहा है, हवा इधर से आ रहा है तो हम इधर से पानी मारेंगे। इधर से जब पानी मारेंगे तो आग का हमारा पानी भी जो रहता है उसके प्रेशर में जाकर के बैठता है और इसमें दिखता है कि आग कितना लगा है। डायरेक्ट मेरी तरफ से हवा है, मैं सामने से हूँ तो डायरेक्ट मेरे ऊपर फोकस करेगा तो मेरा आग उसमें खराब होने का चांस है या दिखेगा, धुआं जाएगा तो दिखेगा। इसमें हवा का प्रेशर दिखाएगा। तो इसके बाद ये सील है, ये सील अभी ओपन करेंगे और कट में रहेगा तो ऐसे एक बार खींचेंगे खुल जाएगा। इसमें अगर से कचरा फंसा है तो भी निकल जाएगा, चांस नहीं रहता। हाँ साइड लो साइड लो साइड लो बाद में लांब न फिर बघा निकालना है। फिर जब भी निकालेंगे जाम रहता ही है, फिर प्रेशर डाल के रखते हैं ना वो, एक मिनट निकलेगा। जब ये पिन निकलता है तो अभी ये प्रेस नहीं होएगा क्योंकि इसमें ये पीवीसी कॉपर फंसा हुआ है। जब तक ये पीवीसी को नहीं निकालेंगे जब तक ये आपका प्रेस नहीं होगा। तो पहले पिन निकालने के बाद इसको भी निकालना है। आग लगा है ये इस तरफ से, इसको ज़्यादातर उम्मीद रखिए ये साइड में रखिए आप, क्योंकि कभी कभी ये होता है बाई चांस डैमेज भी होता है तो ये हटने का भी चांस है। अब देखे होंगे व्हाट्सएप पर वीडियो पे आता है। आग लगा है 2 मीटर के हाइट पे से 1 मीटर का से मारना है, ये प्रेस करने का। आएगा ये। देखा प्रेशर बैठा हुआ है, वाटर बैठ गया है। ऐसा मारेंगे तो आग नहीं बुझेगा। जैसा मैंने मारा छोड़ दिया, आग पे आप कंट्रोल नहीं पाएंगे। इसमें मारना है तो कंटिन्यू मारना है, उतने तक मारते हैं। ऐसा मारेंगे कि जो पेपर का आग रहता है वो हवा के वजह से पकड़ लेगा। आप में से मार के कंटिन्यू मारना है, लेकिन जैसे ये हाइट ऊपर रखाइए, ये मिनिमम आपका जो हाइट रहेगी ऐसा हाइट रखना है। आपको नहीं झुकना है, आपको झुकना नहीं है अभी ये कस के थोड़ा दबाएंगे तो फुल प्रेशर आएगा। तो जैसा आपको कंट्रोल करना है तो ऐसा ही मारना पड़ेगा कंटिन्यू। क्योंकि आदमी मैं इससे बताया कि भाई आपको उस टाइम होश नहीं रहता है, आदमी को जब भी आग लगता है एकदम होश
जो काम करे सिस्टम आपको वैसा ही use होगा। अजून कोणाकोणाला जमतंय प्रत्येकाने ट्राय करा. नीचे नीचे खाली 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 माझ्या अंगावर नाही. अहो 5 प्रकारचे असतात. कंटिन्यू मारेंगे ना